मुंबईत दादरच्या ज्या दुकानातून सैफ अली खान याच्या हल्लेखोरानं हेडफोन घेतला होता त्या दुकानामध्ये मी सध्या उपस्थित आहे सी सी टी व्ही समोर आलेला आहे आणि यामध्ये आपल्याला स्पष्टपणे दिसतो हो की आरोपी खांद्यावरती एक बॅग घेऊन या दुकानामध्ये पोहोचतो इथेच याच काउंटरवरती तो थांबलेला असतो आणि याच काउंटरवर इथे उभा असताना इथे जी व्यक्ती बसते त्या व्यक्तीकडून तो हेडफोन घेतो आणि हेडफोन घेतल्यानंतर त्याला पैसे देतो आणि पैसे दिल्यानंतर मग दादर स्टेशनच्या दिशेनं रवाना होतो हा सगळा घटनाक्रम सी सी टी व्हीमध्ये कैद झालेला आहे आणि आपल्यासोबत दुकान मालकसुद्धा आहेत आपण त्यांच्याशी बातचीत करणार आहोत कल रात को क्राईम ब्रांच की टीम बी यापर पोहोची ती सी सी में साफ तौर पर देखा जा रहा है कि एक आदमी एक लड़का मध्यम कद का यहाँ पे पहुँचता है और हेडफोन की मांग करता है क्या कुछ घटनाक्रम है क्या बताएंगे इसके बारे में जानकारी नहीं है सर कस्टमर बहुत सारे क्या है कस्टमर आते जाते रहते हैं सामान लेकर जाते हैं शॉप पर ठीक है पे, तो अपने को क्या आइडिया नहीं कौन सा क्या लेने के लिए आया या क्या करके आया है बस हमारा काम था कस्टमर को अटेंड करना सामान दिए पैसे लिए गया आपने तो आपने आपका काम किया है काम आपका धर्म है आपको तो पता भी नहीं होगा कि इसने इसके बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं है बलस मैं था भी नहीं जो मॉर्निंग वाले लड़का था वो उन्होंने बताया ऐसा ऐसा कल शाम में बात हुई है ऐसे ऐसे आए थे तो उनका काम है तो हमारा क्या है सात बजे आपकी दुकान यहाँ पर खुल जाती है सात बजे ओपन हो जाती है सात साढ़े सात आठ बजे तक ओपन हो जाती है ये जो शख्स था वो कितने बजे आपकी दुकान पे आया इसके बारे जानकारी तो नहीं है वीडियो में जो देखा जा रहा है करीब नौ बजे के लमसम बता रहे हैं लड़का कि अब सर देख के गए कैमरे में जी और फिर उसने एक बार कैमरे की तरफ देखा भी है उसका चेहरा भी कैमरे में कैद हुआ है उन लोग तो लेके गए सर लोग लेकर गए जो है, सब लेके हल्ले खुरा ने फुटेज मध्य दिखता है हेडफोन गए घेतला होता तब यही व्यक्ति होती क्या नाम है आपका हसन हसन जी कितने बजे का ये पूरा वाक्य है जरा बताइए क्या हुआ था नौ बजे के टाइम पे था तो यहाँ पे एयरफोन के लिए बंदा हुआ है और बोला मेरे को पचास एयरफोन चाहिए तो मैंने उसको पचास वाला एयरफोन दिया और उसने मेरे हंड्रेड रुपीज़ दिया तो मैंने उसको फिफ्टी रुपीज़ रिटर्न दिया अच्छा आ, बस और कितने बजे का टाइम था ये, ये नौ बजे टाइम का सीसी टीवी कैमरे में दिख रहा है नौ बजे के आस पास कुछ, -कुछ टाइम हाँ। कैसा पहराव था उसका क्या कहेंगे कुछ देखा था आप कुछ याद है आपको उससे मतलब ऐसा बात ही ऐसा कुछ नहीं हुआ उसने एयरफोन लिया और अपना मोबाइल में लगाया एंड्रॉइड फोन था उसका चेक किया और अपना चला गया लेकिन आपको इस बात की जानकारी है कि जिसको जिसने आपसे हेडफोन ख़रीदा है उसने सैफ अली खान के ऊपर हमला किया था मैंने इतना मुझे नॉलेज है। आप जब ये पूरी बात जो है मीडिया में आ रही है तो आपका रिएक्शन क्या है इस बात पर सॉरी मतलब आप मीडिया में ये सब पता चला है सीसीटीवी सी सामने आए हैं तो आप क्या सोचते हैं इस पूरी घटना के बारे में मतलब ये गलत है ना ये लेकिन अभी अपने को मैंने भी उसको मतलब क्लियर एकदम ध्यान से देखा भी नहीं और मैं अपना सुबह का टाइम था तो मैं यहाँ बैठा था तो वो आए कस्टमर कितने बजे दुकान खुली तो थी ये दुकान तो अपना साढ़े सात बजे ओपन होता है साढ़े सात पौने आठ बजे ओपन हो जाता है करीब आया था बजे के नौ बजे के टाइम पे सी सी टी दिखा रहे हैं तो पुलिस कल रात को यहाँ पर पहुँची थी यहाँ के जितने भी 700 दुकानें हैं वहाँ से भी उन्होंने कुछ सीसीटीवी सी फुटेजेस कलेक्ट किए हैं ये मामला बढ़ते जा रहा है और इसमें एक कड़ी ये भी है कि यहाँ पे दुकान पे आया था और हेडफोन खरीदा था कौन सा हेडफोन खरीदा था उसबो उनका पचास रुपये वाला पचास रुपए वाला हेडफोन खरीदा और किस तरफ गया था वो दादर के कबूतर खाने की तरफ गया था या फिर दादर स्टेशन इतना ध्यान नहीं दिया मैंने किस तरफ गया फिलहाल वो आया तो पचास वाला फोन लिया मैंने उसको दिया पे एक बैग भी थे नक्कीच आपण पाहतोय या ठिकाणी आपल्याला आप माहिती दिलेली आहे आणि क्या नाम आहे आपल्या हसन या दुकानामध्ये काम करतात आणि या हसनने आपल्याला ही माहिती दिलेली आहे की नऊ वाजताच्या सुमारास अगदी याच ठिकाणी जिथे मोबाईलचा शॉप आहे आणि हीच ती जागा आहे याच ठिकाणी आरोपी खांद्यावर बॅग घेऊन इथे पोहोचला खांद्यावर बॅग घेऊन हसन इथे बसला होता आणि हसनकडून त्याने पन्नास रुपयावाला एक हेडफोन मागितला आणि पन्नास रुपयाचा हेडफोन घेतल्यानंतर त्याने शंभर रुपये दिले शंभर रुपयामधले पन्नास रुपये दुकानदारांना परत दिले आणि मग दादर स्टेशनच्या दिशेनं ही व्यक्ती हा हल्लेखोर पसार होताना सी सी टी व्हीमध्ये स्पष्टपणे दिसतो आहे त्यामुळे आता पोलीस या संपूर्ण प्रकरणाचा तपास कसा करणार आहे आणि आरोपीपर्यंत हल्लेखोरापर्यंत कधीपर्यंत पोहोचणार आहे हे पाहणं महत्वाचं ठरणार आहे कॅमेरा पर्सन सिद्धेश सह गिरीश गायकवाड टी व्ही मराठी मुंबई हे आहे देशातील नंबर वन न्यूज नेटवर्क आणि आपण पाहत आहात टी व्ही नाईन मराठी काळजी तुमची हित महाराष्ट्राचं